यही होता है जब बंदा एंड्रॉइड से एप्पल में शिफ्ट होता है। तो होता यूँ है कि मेरा दोस्त ने बाय किया है न्यू आईफोन 15। तो नॉर्मल वीडियो देखने में उसकी आवाज़ आती रहती है। तो होता यूँ है कि वो गेम खेलने के लिए गेम ओपन करता है और उसमें 3nm का एयरफोन जैक नहीं रहता है, तो एयरफोन नहीं लगाया था उसने, तो गेम में आवाज़ आ ही नहीं रहा है। वीडियो चलाने से आवाज़ आ रहा है पर गेम में उसका आ ही नहीं रहा है। तो वो मेरे पास लेके आता है तो बोलता है कि इसमें गेम खेलने से आवाज़ नहीं आ रही है। तो मैंने देखा थोड़ा सा और गौर किया कि उसने अपना मोबाइल का साइलेंट मोड ऑन किया है, तो इसलिए उसका आवाज़ नहीं आ रहा था गेम में। तो बिना एयरफोन का तो आवाज़ नहीं आ रहा था। तो इस तरह की छोटी छोटी दिक्कतें आती रहती है जब बंदा कोई पहली बार एंड्रॉयड से आईफोन में शिफ्ट होता है। तो वीडियो पे नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस तरह की टिप्स आपको मिलती रहेंगी।